पार्वती कुंड हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में स्थित एक पवित्र स्थल है जो माता पार्वती की तपस्या से जुड़ा है। मान्यता है कि यहाँ माता पार्वती ने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए कठोर तप किया। उनकी तपस्या के दौरान गिरी हुई अश्रु बूंदों से यह कुंड बना था। इसे दिव्य ऊर्जा का स्रोत माना जाता है। यहाँ भक्त माता पार्वती का आशीर्वाद लेकर दुनिया की सबसे कठिन यात्रा किन्नौर कैलाश शिवलिंग यात्रा के लिए आगे बढ़ते हैं। ओम नमः शिवाय।